धीरेन्द्र शास्त्री बाबा का जो है वो खुलासा हो रहा है। कह रहे हैं कि 1 साल तक जो है इन्हें बोलना जो है वो बंद हो चुका था। अब इन्हीं से सारी जानकारी ले लें। क्या कह रहे हैं आप? मैं बिल्कुल ही 1 साल से बिल्कुल ही नहीं बोल पा रहा था। मेरी आवाज़ बिल्कुल भी वो हो गई, मतलब बंद हो गई। हाँ, बंद हो गई। मैंने सारे टेस्ट वगैरह करवाए, 30-40 डॉक्टरी करवाई थी? सारे डॉक्टरी करवाई। तो उसके बाद है ना बिल्कुल ही मेरे को आराम नहीं हुआ। बस उसके बाद मैंने दवाई वगैरह सब बंद कर दी और मैं बाबा की भक्ति में लग गए। भक्ति में भला हुआ? धीरे धीरे करके वो वापिस आवाज भला हो गया? भला हो रहा है। हाँ, ऑनलाइन एक बार ऑनलाइन सामूहिक अर्जी लगाई थी उन्होंने, उसमें भी है ना ऑनलाइन में देख रहा था, मेरी जाड़ में दर्द था। बाबा जी बाद में सब प्रक्रिया करने के बाद बोलते हैं जहाँ शरीर में पीड़ा है हाथ रखो। मेरी तो जाड़ में ही दर्द था, मैंने जाड़ पे हाथ रखा तो मेरे को 10-15 मिनट के बाद धीरे धीरे करके आराम लगना शुरू हो गया, बिल्कुल खत्म हो गया। आज 2 साल की बात होगी, बिल्कुल ही जड़ में कुछ भी दर्द नहीं है। असर हुआ बाबा का? ऑनलाइन है, ऑनलाइन होता है। ऑनलाइन असर हो गया? तो अलग है, ऑनलाइन। सबका ऑफलाइन होता है, आपका ऑनलाइन है। ऑनलाइन बिल्कुल चमत्कार। सच्चाई है, बिल्कुल सच्चाई। नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इस समय मौजूद पानीपत हरियाणा में हूँ। हरियाणा में जो है पहली बार बागेश्वर धाम सरकार की कथा का आयोजन किया जा रहा है। तमाम वो आते हुए नजर आ रहे हैं, इनसे बातचीत करेंगे। क्या नाम होगा आपका? सुखवंती। बागेश्वर धाम सरकार की कथा में स्पेशल पहुंचे हुए हैं? हाँ जी, बिल्कुल। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा। किस तरीके का अच्छा लग रहा है वो भी बता दीजिए ना। वो इस तरह का अच्छा लग रहा है कि बालाजी ने हमें स्पेशल बुलाया है जी। हमारी कोई व्यवस्था नहीं थी आने की, लेकिन बालाजी ने ऐसी व्यवस्था करी कि हम सब मिलके पहुंच गए। आने की कोई व्यवस्था नहीं थी? नहीं, फिर अचानक हो गई। नहीं, भाव तो था, बट तैयारी नहीं करी थी। इच्छा थी लेकिन तैयारी नहीं। हाँ, फिर हमने कहा अर्जी लगाई कि ठाकुर जी कृपा साइड करें। में आ जाइए थोड़ा। बाबा ने बुला लिया? बाबा ने ऐसा चमत्कार किया, 5 मिनट में मैंने फोन कर दिया और ये बहनों ने गाड़ी के 5 मिनट में प्लान बन गया? 5 मिनट में प्लान बन गया कि चलिए। क्या मानते हैं, चमत्कार है या फिर? सब सुख लहे तुम्हारी चमत्कार का सरना। बस भाव ये है कि स्वयं हनुमान जी के ही अवतार मानते कब हैं। से जुड़े हुए हैं बागेश्वर धाम सरकार से? कई साल से जुड़े हुए हैं हम लोग। क्या मिलता है जुड़ने से? जुड़ने से हमारी आत्मिक शांति मिलती है, हमारा भाव बढ़ता है, हमारा समर्पित भाव भगवान तक पहुंच जाता है। इससे बड़ा और क्या होगा। सारे काम होते हैं? सारे काम हो जाते हैं। लोग कहते हैं कुछ नहीं होता बाबाओं के पास। सारे काम हो जाते हैं। प्रूफ के साथ बता सकते हैं, सब कुछ होता है। बता दीजिए फिर। हाँ जी, मेरे को 3 साल हो गए जुड़े हुए और बिल्कुल प्रूफ के साथ बता रही हूँ। जो कहते हैं ना कि नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा, ये सब कुछ सच्ची बात है। ऐसे ऐसे रोग थे कि जो ठीक नहीं हो रहे थे, लेकिन बालाजी के दरबार में आते ही, बागेश्वर धाम सरकार आते ही वो रोग भी ठीक हो गए। ये बोलते हैं कि बाबा के पास आने से क्या होता है, आजकल की जो जनरेशन है वो कहती है सब पाखंड है। नहीं नहीं, ये मूर्खता है बोलना, ऐसा बोलना मूर्खता है। क्या भगवान नहीं है? कण कण में है वो। कहते हैं धीरेन्द्र शास्त्री जो जन्म लिया वो भी भगवान के पास से लिया। ये भगवान कैसे हो सकते हैं? भगवान किसने? हम ये तो नहीं बोलते मैं भगवान हूँ, महाराज जी तो नहीं बोलते मैं भगवान हूँ। वो तो कहते हैं कि बागेश्वर हनुमान जी जो हैं उनके पास आओ, मेरे पास क्यों आते हो? वो तो कह रहे हैं, लेकिन कुछ पाने के लिए कहीं न किसी को तो टच करना पड़ता, माध्यम तो यही है ना। क्या परिवार के साथ आए हैं आप? बिल्कुल, पूरा परिवार है। बहनों का 5 मिनट में प्लान और 5 मिनट बाबा बुलावा तो 1 सेकंड में बन गया। बागेश्वर धाम सरकार का सुंदरकांड मंडल बनाने की शुरुआत की है। जी जी। अच्छा ये बताइए, पूरा परिवार जुड़ा हुआ है? हाँ जी, बिल्कुल, पूरा परिवार भी, पड़ोस भी, पड़ोसी भी जोड़ दिए? पड़ोसी भी जोड़ दिए। और हमारे तो पड़ोसी क्या, पूरा बाजार में हमने माला। क्या नाम बताया आपने? काफी। अच्छा, पढ़ाई करती हैं आप? यस, कौन सी क्लास में? मैं 10th क्लास में। 10th में? हाँ। एग्जाम हो गए हैं या फिर आई हैं? आई हैं अभी। आई हो। अच्छा ये बताइए, बागेश्वर धाम सरकार की कथा में पहुंचे, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा। अच्छा, क्या मिलता है यहाँ पर आने से? मैं पहली बार आई हूँ तो मैं अभी कोई एक्सपीरियंस नहीं है मेरा। पहली बार लेकर आए? बच्ची है, ये भी आ जाएगी। तो अच्छा लग रहा है पहली बार में? बहुत अच्छा लग रहा है। देखिएगा जो है ये बागेश्वर धाम जो है सुंदरकांड जो है मंडल जी मंडल बना, झील में ही करा है। जी जी जी। हैं, हमसे जुड़ सकते हैं, हम मंडल बना रहे हैं। हाँ जी, जुड़ सकते हैं जी। हाँ जी, बिल्कुल। जींद के जो भी हैं यहाँ, जींद जिले के, जींद के, आह्वान करेंगे हम। जिसको जुड़ना है हमसे जुड़ सकते हैं। गुरुजी ने बोला है कि सब जगह जगह पे अपना एक मंडल बनाओ, ताकि कहते हैं ना, फेम चाहिए ना फेम चाहिए, हमें तो सबके दिलों में हनुमान जी का नाम चाहिए। किस तरीके से जुड़ सकते हैं लोग? कोई फोन नंबर, कॉन्टेक्ट नंबर? हाँ जी, अभी यहाँ इकट्ठे हैं तो सब मिल लेंगे ना।
फोन नंबर, मेरा फोन नंबर बता। क्या नाम है आपका? कृष्ण कुमार जी, कहाँ से आए हैं? पानीपत से जी। क्या मिलता है बाबा की कथा में आने? आनंद मिलता है जी। आनंद तो पैसे में मिलता है। नहीं, आनंद पैसे में नहीं होते यार, पैसा तो यहीं रह जाता, आनंद ही साथ जाता है। सही कह रहे थे ये? सही करे, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बिल्कुल। ये आप इन्हीं के साथ हैं इसलिए बोल रहे हैं? ना मैं तो गोहाना से हूँ बेटे। गोहाना से हैं? हाँ जी। अच्छा ये बताइए कब से जुड़े हुए हैं आप? भाई मैं तो पहली बार आया, मेरे को तो ज्ञान भी नहीं है यहाँ का। पहली बार आए? हाँ। पहली बार में मन लग गया? मन तो लगेगा ना, गुरु जी के दर्शन हो लेंगे जब भी लगेगा। क्या कुछ मिलता है? आप किस पर देख कर आए थे? भाई ये इन्हें बताते हैं कि भाई महाराज जी जो ना खुद ही बता देते हैं, कोई परेशानी है घर में उसको हल भी कर देते हैं। पर्चा खुलवाने आए हैं? हाँ। खुलेगा? वो तो भाई मालिक जाने का, ये ब्रह्मचारी जाने या हमारे कर्म जाने। क्या लगता है जो भी बाबा बोलते हैं वो सच बोलते होंगे? सच। वैसे जो बुजुर्ग लोग होते हैं वो इन सब चीज़ों पर विश्वास नहीं करते, कहते हैं पाखंड है ये सब। ना हम तो करते हैं भाई, विश्वास करते हैं। हाँ। सब सही है, सब सही है। ठीक है, यहाँ पे जो है ये कुछ कहना चाह रही है, क्या नाम होगा आपका? मेरा नाम नीरज है, कहाँ से हैं आप? संभल जिला से। यूपी? हाँ, किसौली से। काफी दूर से आ गए हैं। हाँ जी, कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया। अच्छा ये बताइए कब से जुड़े हुए हैं? हम 1 साल हो गई। हैं? 1 साल हो गई। 1 साल हो गए? हाँ। कितने बार बाबा के पास? बाबा के पास 4 दफे आ गई। 4 बार है? हाँ, क्या कुछ बदलाव हुआ है 4 बार? बहुत कुछ बदला हुआ है। झूठ तो नहीं बोलते आप लोग? झूठ नहीं बोलती हूँ, बदलाव हुआ है? बहुत कुछ हुआ, बदला हुआ है। बाबा के पास बहुत सुख शांति मिलती है, बहुत अच्छे बात बताते हैं बाबा। से जुड़े हुए हैं आप? हम तो जुड़े हैं, शुरू से जुड़े हैं। जब से मनुष्य का जीवन मिला तब से राम नाम ही जुड़ा हुआ है। अच्छा ये बताइए जो बाबा बोलते हैं, जो पर्चे में खुलासा करते हैं वो सब सही करते हैं? हाँ, वो सच है। उनको अपने दादा गुरु से, उनके पूर्वजों से उनको जो मिली हुई है भक्ति, तब से उनका चला हो रहा है। लेकिन कुछ लोग इन्हें मानते नहीं, अब ना मानने वो उनकी मर्जी भाई, है ना। कहते हैं गाली देते हैं बाबा। ऐसा कुछ नहीं है भाई, वो तो उनका स्वभाव है बोलने का, है ना। सबसे प्यार से बोल। हाँ क्या बोल रहे हैं? गाली में प्रेम हो? गाली में भी प्रेम होता गाली में कैसे प्रेम हो जाएगा? देखो, अरे वो क्या- ऐसे शब्द देखो, वो क्या उनकी होता है कि आपने गुरबाणी में सुना होगा कि तेरा किया मीठा लागे। अब तो जो जैसा बोले, जैसा करे, बुरा करे अच्छा करे, अब वो तो अच्छा ही लगेगा ना उसके नाम का, तो है ना। तेरा किया मीठा लागे, तो जो गुरु बोलता है वो अच्छा लगता है, वो अच्छा, चाहे वो कड़वी भी बात बोलते हैं। गुरु कड़वी ही बात बोलता है ताकि दिल को छू जाए, है ना। अच्छी बात भी बोलते दिल को छू जाती है। हाँ, दिल को छू जाती है। परिवार को दिक्कत होती है इस चीज से। वो पागल शब्द का इस्तेमाल करते हैं, तो पागल मतलब भगत को ही बोलते हैं वो। पागल क्यों बोलते हैं? जो हनुमान की भक्ति में लीन हो गया भगवान की उसे ही भक्ति पागल करता है वही पागल होता है, वो पागल ही हो जाता है राम। पागल हो जाता है भक्ति में, हाँ, इसलिए पागल बोलते हैं। इसलिए पागल हो तो प्रेम से प्यार है। जैसे बोलते हैं पानीपत के पागल हो, लखनऊ के पागल हो, है ना। तो जो राम नाम की भक्ति में वो पागल ही है एक तरह से, है ना। वो भक्ति में पागल ही हो जाता है, फिर दुनियादारी का उसको देना है नहीं, ऑनलाइन एक है ना। बार और कहीं भी गए हैं बाबा के पास? नहीं, हम तो पहली बार जुड़ रहे हैं यहाँ पे। हम तो यहाँ पे पहली बार जुड़ रहे हैं। पहली बार जुड़ रहे हैं? हाँ। कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। परिवार के साथ? राष्ट्र बनाने के लिए सहयोग कर रहे हैं। अब 3 राज्य के लिए चलेंगे, पद यात्रा चलेंगे, तो हम भी चलेंगे, हम भी सहयोग आप भी जाएंगे? हाँ जी। परिवार के साथ है? नहीं जी, परिवार चले ना चले, हम जरूर चलेंगे। आप जरूर चलेंगे। देखिएगा यहाँ पर 1 साल तक है ना बिल्कुल आवाज़ बंद हो गया था। मैं पूरा ट्रीटमेंट कराया। देखिएगा भाई ये बड़ी बात है। और कहीं ना कहीं जो है बागेश्वर धाम सरकार जो है धीरेन्द्र शास्त्री बाबा का जो है वो खुलासा हो रहा है। कह रहे हैं कि 1 साल तक जो है इन्हें बोलना जो है वो बंद हो चुका था। अब इन्हीं से सारी जानकारी ले लें। क्या कह रहे हैं आप? अब मैं बिल्कुल ही 1 साल से बिल्कुल ही नहीं बोल पा रहा था। मेरी आवाज़ बिल्कुल भी वो हो गई, मतलब बंद हो गई? हाँ बंद हो गई। मैंने सारे टेस्ट वगैरह करवाए, 30-40 डॉक्टरी करवाई थी? सारे डॉक्टरी करवाई, तो उसके बाद है ना बिल्कुल ही मेरे को आराम नहीं हुआ। बस उसके बाद मैंने दवाई वगैरह सब बंद कर दी और मैं बाबा जी के बाबा की भक्ति में लग गए? बाबा भक्ति में भला हुआ? धीरे धीरे करके वो वापिस आवाज भला हो गया? भला हो रहा है। हो रहा है? हाँ, ऑनलाइन एक बार ऑनलाइन सामूहिक अर्जी लगाई थी उन्होंने, उसमें भी है ना ऑनलाइन में देख रहा था, मेरी जाड़ में दर्द था। बाबा जी बाद में सब प्रक्रिया करने के बाद बोलते हैं जहाँ शरीर में पीड़ा है हाथ रखो। मेरी तो जाड़ में ही दर्द था, मैंने जाड़ पे हाथ रखा तो मेरे को 10-15 मिनट के बाद धीरे धीरे करके आराम लगना शुरू हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया। आज 2 साल की बात होगी, बिल्कुल ही जाड़ में कुछ भी दर्द नहीं है। असर हुआ बाबा का? ऑनलाइन है, ऑनलाइन होता है, ऑनलाइन असर हो गया? तो अलग है। ऑनलाइन
सबका ऑफलाइन होता है, आपका ऑनलाइन ऑनलाइन है, ऑनलाइन बिल्कुल चमत्कार। वाह जी वाह, सच्चाई है बिल्कुल। सच्चाई। देखिएगा, हम तमाम लोगों से बातचीत करें और इनका कहना है जो बाबा के पास जुड़ जाता है जीवन में कुछ ना कुछ सफल ही हो जाता है। और वो कह रहे थे कि मेरे 1 साल से जो है वो बोलने आवाज़ जो है वो बंद हो चुकी थी, और जो है जैसे ही हमने बाबा के पास अर्जी लगाई वो भी ऑनलाइन, उसके पास जो है इनकी आवाज़ जो है वो वापस आ गई। काफ़ी जो है इन्होंने दवाई गोली करवाई, लेकिन फिर भी जो है इन्हें आराम नहीं मिला। और इस विषय में कितनी क्या सच्चाई है और आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं अपनी राय। सहयोगी के साथ जो है पानीपत से योगेश की रिपोर्ट से आप लोगों से अपील है, अगर आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ से जो है लगातार आप लोगों को खबरें दिखा रहा हूँ और दिखाता रहूँगा।